हेलो मेरे सभी प्यारे दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं संत कुमार। हम आपको तरीका बताएंगे कि आपको खांसी आना या सीने में कफ जमा हुआ या फिर नाक की एलर्जी, नाक का बहुत ज़्यादा आना, तो आप इसको गुड़ और अदरक और हल्दी से किस तरीके से आप सही करें। आप सबसे पहले थोड़ा सा आप गुड़ लीजिए और इसे आपको बारीक, मेरे प्यारे दोस्तों, तो ये गुड़ मैंने बारीक कर लिया है। आप गुड़ बारीक करें, हल्का हल्दी मिलाएं, एक चम्मच अदरक पाउडर, इसे पूरा आपको मिक्स करना है। याद रहे जितना गुड़ हो उतना ही अदरक पाउडर हो। और इसे आपको सुबह खाली पेट और शाम को सोते समय आप इसे 1.5 चम्मच आप इस्तेमाल करें। और याद रहे मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पानी नहीं पीना है। बस ऐसे ही आपका जो भी थकान, आपका जो खांसी का बहुत ज़्यादा आना और आपका जो सीने का कफ जमा हुआ है और आपको नाक की एलर्जी जो बहुत ज़्यादा नाक आ रही है, ये बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों, आप इसे 2 खुराक आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको कितना फ़ायदा होगा ये आपको खुद मालूम हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो आप इसे शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। आप सभी का धन्यवाद।